वेलकम एवरीवन। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ हाउ टू गेट इंस्टेंट रिलीफ फ्रॉम कॉमन कोल्ड एंड कफ। ये डिकॉक्शन पीने के बाद आपको कोल्ड एंड कफ में बिल्कुल आराम मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको जितने कप बनाना है, जितने लोगों के लिए बनाना है, 2-3 उतना पानी लें और उसमें ये मेन इंग्रेडिएंट्स जो आपको बिल्कुल कोल्ड एंड कफ में आराम देंगे पीते से, वो ये हैं। 3-4 लौंग लें, हाफ टी स्पून अजवाइन लें, हाफ टी स्पून सौंठ पाउडर, कलमी का टुकड़ा, 3-4 क्रश की हुई काली मिर्च और टेस्ट के लिए आप इसमें चाय पत्ती डाल सकते हो, बिल्कुल हाफ टी स्पून। और इसे 5 मिनट के लिए बिल्कुल स्लो हीट पर, लो फ्लेम पर बॉईल होने दें, क्योंकि जितनी देर बॉईल होगा, हमने इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगे। उनका फ्लेवर इस टी में आएगा और उसके बाद इस टी को पीने से हमें सर्दी, खांसी, सोर थ्रोट, गले में ख़राश जो हो जाती है, उससे बिल्कुल आराम मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर हमारा टी जो है वो बॉईल होकर आप देख सकते हैं इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम भी हुई है। हमें इतनी ही देर बॉईल करना है। तो लीजिए, हमारा डिकॉक्शन बिल्कुल रेडी है और इसमें यहाँ पर हम हाफ टी स्पून हनी मिला रहे हैं। अगर आपको खांसी ज़्यादा है तो ये आपको बिल्कुल आराम देगा। आप इसमें अगर दिन में 2 बार पीते हैं, 24 घंटे में आपका कोल्ड एंड कफ बिल्कुल गायब होगा। इसे पीकर ज़रूर देखें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।